and welcome to Kindy Learners. I hope you all are fine and doing great. आज के वीडियो में हम फोनेटिक साउंड ऑफ ए देखेंगे. ए जो है हमारे अल्फाबेट का फर्स्ट लेटर है और वाल है. जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, वाल्स बहुत ट्रिकी होते हैं क्योंकि वो एक से ज्यादा साउंड करते हैं. और ए जो है वो सबसे ज्यादा ट्रिकी है क्योंकि ए 7 साउंड्स करता है. इट मेक्स 7 डिफरेंट फोनेटिक साउंड्स. ए के 7 साउंड्स कौन से हैं, पहले वो देखते हैं. A as in apple, A as in around, A as in all, A as in arms, A as in angel, A as in care, and कभी कभी E sound as in private, है ना. प्राइवेट नहीं बोलते हैं, प्राइवेट बोलते हैं. तो हम क्या करेंगे, हम ये सारे साउंड साथ में नहीं करेंगे. वी विल टेक बेबी स्टेप्स और हम एक टाइम पे सिर्फ एक साउंड करेंगे. सबसे पहला साउंड जो लेंगे ए का, वो आ लेंगे. आ एज एन एप्पल, इसको शॉर्ट ए भी बोलते हैं. अब इस साउंड से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं हम, बिकॉज जब हम सारे फोनेटिक साउंड्स कर लेते हैं एक बार और हम वर्ड्स बनाना स्टार्ट करते हैं, तो हम स्टार्टिंग में सीवीसी वर्ड्स बनाते हैं. सीवीसी मतलब कॉन्सोनेंट वावल कॉन्सोनेंट वर्ड्स. तो जो सीवीसी वर्ड्स हैं, फॉर एग्जांपल ए वाले सीवीसी वर्ड्स क्या होंगे. कैट, जिसमें मिडिल में ए आ रहा है. कैब, टैप. तो इसमें सब में मिडिल में कॉन्सोनेंट्स दोनों तरफ चेंज हो रहे हैं, मिडिल में ए आ रहा है. तो ये जितने 3 लेटर वर्ड्स होते हैं, इसमें ए का साउंड हमेशा आ होता है. सो नाउ CVC words तो बाद में आएंगे. We will start with the words that start with the A sound. We'll see some examples where the A is making the A sound. तो जब भी हम कोई word introduce करते हैं बच्चे को, तो we always say A says A as in जो भी example लेंगे. For example, A says A as in apple. A says A as in alligator. A says A as in astronaut. A says A as in ant. A says A as in arrow. A says A as in angle. A says A as in anchor. A says A as in ambulance. ये तो हमने देख लिया कि आ वाले साउंड वाले वर्ड्स कौन से होते हैं. जब आप कोई भी अल्फाबेट बुक खोलते हैं तो उसमें फोनेटिकली ए वर्ड्स नहीं दिए होते हैं, उसमें ए स्टार्टिंग वर्ड्स दिए रहते हैं. नो डाउट हमको पहले ए स्टार्टिंग वर्ड्स ही सिखाने हैं बच्चों को, लेकिन हमको ध्यान रखना है कि वर्ड्स जो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उसमें आ साउंड वाले ही वर्ड्स इंट्रोड्यूस करें. फॉर एग्जाम्पल, बुक्स में एयरप्लेन भी होता है, एयरप्लेन या एरोप्लेन. इसमें आ साउंड नहीं आता. इट इज नॉट एयरप्लेन और एरोप्लेन. दैट आ साउंड इज नॉट देयर. इट इज मेकिंग द ए साउंड. तो ये वर्ड हम स्टार्टिंग में ना सिखाएं, बिकॉज द चाइल्ड विल गेट कंफ्यूज्ड. अभी आपने आ सिखाया, अब इसमें तो आ साउंड नहीं आ रहा है. सो वी विल नॉट टीच देम वर्ड्स लाइक एयरप्लेन, एंजल, एरिया. सो जब भी आप वर्ड इंट्रोड्यूस करें, पहले आप सुनिए कि वो स्टार्टिंग साउंड क्या दे रहा है. अगर वो आ साउंड नहीं दे रहा है तो जस्ट कीप दैट वर्ड फॉर लेटर. ओके, विल स्टिक टू ओनली दोज वर्ड्स व्हिच आर स्टार्टिंग विद द आ साउंड. नाउ द अदर थिंग इज कि आप कोई सी भी बुक पिकअप कर लें ABCD की, ए वाले अल्फाबेट में एप्पल हमेशा आता है. बच्चों को रटा रहता है A is for apple. क्यों? बिकॉज एप्पल इज समथिंग विच इज रेडिली अवेलेबल और उनको हम फिजिकली दिखा सकते हैं, तो उनको याद हो जाता है. तो आप जब भी कोई आ वाला वर्ड इंट्रोड्यूस करेंगे, ट्राई एंड यूज दोज वर्ड्स दैट यू कैन एक्सप्लेन टू देम. और हमेशा एक्सप्लेन करिए. आप जितना डिटेल्स देंगे उनको उतना जल्दी वो वर्ड ग्रास्प होगा. फॉर एग्जाम्पल, एप्पल तो है ही नोन,
आप एम्बुलेंस इंट्रोड्यूस करेंगे. सो whenever you're going on the road and you see an ambulance passing by, so you can tell them, see, A says a as an ambulance. This is an ambulance. Obviously they will not recognize, but if you tell them कि this is an ambulance, this is what we were talking about, हम इसी के बारे में बात कर रहे थे. You can take the help of pictures. आप ऑनलाइन पिक्चर्स सर्च कर सकते हैं, उसमें दिखा सकते हैं, या फिर स्टोरी फॉर्म में भी वर्ड्स इंट्रोड्यूस कर सकते हैं. दैट्स व्हाट विल डू इन आवर नेक्स्ट वीडियो. आई टेल यू हाउ टू इंट्रोड्यूस वर्ड्स थ्रू स्टोरीज and through rhymes if you're good at rhyming. So for now, the main thing that you need to stick to, that you introduce as starting words. जो starting sound आ रहा है वो words introduce करेंगे, and give them lots of details regarding the word, what it is, how we use it, where it is found, in easy words. हमें लगता है कभी कभी कि इतना डिटेल्स की क्या जरूरत है, लेकिन their brain is processing everything, and जितना आप डिटेल्स देंगे उनको उतना याद रहेगा. You don't know which point that you're mentioning वो grasp कर लें. And don't introduce words which are not locally available. For example, avocado is also an a word, but you don't see it when you go to the market. Generally, अगर आप मार्केट जा रहे हो, you're standing at the vegetable vendor, आप शॉप पे खड़े हो, तो वहां पे आप आ वाली बाकी चीजों में avocado नहीं मिलेगा. You can show them dry fruits के स्टोर पे apricot, you can show them apple. Again, apple is very common, but avocado शायद ना मिले इतना readily, तो ना इंट्रोड्यूस करें. फिर बाद में when he or she is thorough with our words, आप बाद में पिक्चर फॉर्म में शो कर सकते हैं. But try and start with words that they can see and that you can show them or explain to them. Okay, so that's all for today. Though this is not where it ends, we will continue with the a words in the next video as well. But as of now, stay home, stay safe, try and keep reading with your child, and do like, share and subscribe if you like the content of my videos. Bye for now.